हेलो एवरीवन दोस्तों, क्या आपको भी व्हाट्सएप पे कोई वॉइस मैसेज आया है, ठीक है, और उसको जैसे ही आप प्ले कर रहे हैं तो प्ले करने के बाद में तुरंत जो है आपका स्क्रीन ऑफ हो जाता है कुछ इस प्रकार से। तो इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक करना है इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, ये बहुत ज्यादा बिगेस्ट प्रॉब्लम है। जैसे कि आपको व्हाट्सएप पे वॉइस मैसेज आता है, उसको प्ले करते हैं तो ये जो स्क्रीन पूरा ब्लैक हो जाता है, बहुत ही दिमाग खराब कर देता है। तो कैसे इसको सॉल्व करना है, इसके लिए मैं टोटल 7 सेटिंग्स आपको बताऊंगा, 7 ट्रिक बताऊंगा। ये सातों सेटिंग्स में से एक भी सेटिंग्स अगर आपके फोन में खराब होगा तो आपको ये प्रॉब्लम देखने को मिलेगा। तो वीडियो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, वीडियो को पूरा ध्यान से देखिएगा और कहीं भी स्किप नहीं करिएगा। दोस्तों, वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आगे भी आपको इस तरह का इंफॉर्मेशनल वीडियो सबसे पहले देखने को मिलता रहेगा। अब चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहला जो सेटिंग्स आपको चेक करना है अपने मोबाइल में, उसके लिए आपको सेटिंग्स पे आ जाना है। सेटिंग्स पे आने के बाद में आपके सामने स्टेप्स इंटरफेस आएगा और आपको यहाँ पे स्क्रॉल करना है। तो एक बैटरी का ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा, आपको बैटरी पे क्लिक कर देना है और बैटरी पे क्लिक करने के बाद में आपको फिर से यहाँ पे स्क्रॉल करके नीचे आना है। स्क्रॉल करके नीचे आएंगे तो एक मोर सेटिंग्स का ऑप्शन मिलेगा, आपको मोर सेटिंग्स पे क्लिक कर देना है और मोर सेटिंग्स पे क्लिक करने के बाद में ऑप्टिमाइज बैटरी यूजेज ऑप्शन मिलेगा, इस पे आपको क्लिक कर देना है और इस पे क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ पे व्हाट्सएप ढूंढ लेना है। व्हाट्सएप ढूंढने के बाद में व्हाट्सएप पे क्लिक करना है और अगर ये ऑटो ऑप्टिमाइज पे होगा या तो ऑलवेज आस्क पे, तो आपको डोंट ऑप्टिमाइज पे क्लिक करके इसको डोंट ऑप्टिमाइज पे सिलेक्ट कर देना है। देख सकते हैं डोंट ऑप्टिमाइज पे होना चाहिए। और दोस्तों, दूसरा जो सेटिंग्स है उसके लिए फिर से सेटिंग्स को ओपन करिए। सेटिंग्स को ओपन करने के बाद में फिर से स्क्रॉल करके नीचे आइए, यहाँ पे आपको एक एप्स का ऑप्शन देखने को मिलेगा, एप्स पे क्लिक करिए। उसके बाद आपको ऐप मैनेजमेंट पे चले जाना है। ऐप मैनेजमेंट पे जाने के बाद में यहाँ पे आपको जो है स्क्रॉल करके पूरा नीचे आना है, व्हाट्सएप को ढूंढ लेना है। तो यहाँ पे ये व्हाट्सएप है, व्हाट्सएप पे क्लिक करिएगा। व्हाट्सएप पे क्लिक करने के बाद में बैटरी यूजेज का ऑप्शन आपको मिलेगा, बैटरी यूजेज पे क्लिक करना है और यहाँ पे अलाउ बैकग्राउंड एक्टिविटी जो है ये ऑफ होगा। अगर आपके फोन में ऑफ होगा तो इसको ऑन करके यहाँ पे अलाउ कर दीजिएगा और अगर आपके फोन में ऑफ होगा और ये वाला ऑन होगा तो फिर भी चलेगा, लेकिन ये दोनों बटन ऑफ नहीं होना चाहिए। ये दोनों बटन में से एक बटन ऑन होना चाहिए, ठीक है। तो ये मेरा पहले वाला ऑन है तो भी ठीक है और आप इसको ऑन कर देते हैं तो भी ठीक है। तो दोनों में से किसी एक बटन को ऑन करके जो इसे रखना है। दोस्तों, तीसरा जो सेटिंग्स है वो हालांकि सेटिंग्स नहीं है, वो आपको टेस्ट करना पड़ेगा कि आपके मोबाइल में जो प्रॉक्सिमिटी सेंसर लगा है वो सही से काम कर रहा है कि नहीं। क्योंकि अगर आपके फोन में जो प्रॉक्सिमिटी सेंसर है उस पर कुछ भी ऊपर से आता है, थोड़ा सा अगर ग्लास के ऊपर आ जाएगा, जो भी आपका स्क्रीन प्रोटेक्टेड लगा रहता है, ग्लास लगा रहता है, वो भी आएगा तो वो स्क्रीन ब्लैक हो जाता है। तो उसको आपको चेक करना है। चेक करने के लिए आपको यहाँ पे सेंसर टेस्ट का जो एप्लीकेशन है आपको प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेना है। अब जैसे ही प्ले स्टोर पे सर्च करेंगे सेंसर टेस्ट तो आपको ये एप्लीकेशन मिल जाएगा। सिंपली आपको सबसे पहले इसको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद में यहाँ पे प्रॉक्सिमिटी जो लिखा है, प्रॉक्सिमिटी के सामने टेस्ट है, तो आपको सिंपली टेस्ट पे क्लिक कर देना है और जैसे आप टेस्ट पे क्लिक करेंगे तो ये लाइट देख सकते हैं अभी ये जल रहा है, ये बल्ब में लाइट जल रहा है और जैसे ही यहाँ पे प्रॉक्सिमिटी सेंसर के सामने हाथ डालेंगे तो ये लाइट बंद हो जाएगा। तो इसका मतलब है कि ये प्रॉपर काम कर रहा है। हाथ दे रहा हूँ यहाँ पे तो ऑफ हो जाता है लाइट और हाथ हटाने पे लाइट जल जाता है, यानी कि ये प्रॉक्सिमिटी सेंसर प्रॉपर काम कर रहा है। अगर आपके फोन में जो ग्लास लगा है वो अगर प्रॉक्सिमिटी सेंसर के ऊपर आ गया होगा तो ये लाइट हमेशा के लिए बंद होगा, ऐसे दिखाई देगा। तो इसका मतलब है कि आपको वहाँ पे अपने ग्लास को रिमूव कर देना है। रिमूव करके दूसरा ग्लास लगा लीजिएगा, आपका ठीक हो जाएगा। तो आपको प्रॉक्सिमिटी सेंसर को टेस्ट कर लेना है, कुछ इस प्रकार से ये काम करना चाहिए। चौथा सेटिंग्स आपको क्या करना है, आपको अपने मोबाइल में प्ले स्टोर पे चले जाना है। प्ले स्टोर पे जाने के बाद में आपको यहाँ पे सर्च करना है व्हाट्सएप और व्हाट्सएप अगर आपके फोन में अपडेट नहीं होगा तो आपको सिंपली अपडेट पे क्लिक करके सबसे पहले उसको अपडेट कर लेना है, ठीक है। अगर अपडेट नहीं होगा तो उसको अपडेट जरूर से कर लीजिएगा। पांचवा सेटिंग्स, अगर आप अपने मोबाइल में अगर ऑन करके रखते हैं बैटरी सेवर मोड जो मिलता है उसको ऑफ करके रखिएगा। आपको बैटरी सेवर पे नहीं रखना है। अगर आप बैटरी सेवर पे रखेंगे तो आपको बैकग्राउंड में व्हाट्सएप को नहीं चलने देगा, कि आपको वॉइस मैसेज नहीं काम करेगा। वहाँ पे हो सकता है कि स्क्रीन ऑफ उसी कारण से हो जाए, तो बैटरी सेवर को ऑफ करके रखिएगा। और दोस्तों, अगर इससे भी आपका काम नहीं बनता है तो आपको 6 नंबर पे अपने व्हाट्सएप को एक बार अनइंस्टॉल कर देना है, ठीक है। सिंपली प्ले स्टोर पे चले जाएगा और व्हाट्सएप को आपको पहले अनइंस्टॉल करके एक बार फिर से इंस्टॉल करके देखना है, क्या पता आपका प्रॉब्लम ठीक हो जाए। क्योंकि व्हाट्सएप में कभी कभी बहुत ज्यादा जो है डाटा स्टोर हो जाता है, कुकीज स्टोर हो जाता है, तो इस कारण से प्रॉब्लम करने लगता है। तो एक बार अगर आप अनइंस्टॉल करके रिमूव करके इंस्टॉल करेंगे तो आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। और दोस्तों, सातवां जो सेटिंग्स है, अगर मैं आपको बताऊं तो ये सेटिंग्स नहीं है, एक ट्रिक मैं आपको बता देता हूँ। अगर आप व्हाट्सएप को ओपन करते हैं और यहाँ पे आपका जो वॉइस मैसेज है उसको जैसे ही आप प्ले करते हैं तो प्ले करने के बाद में आपका जैसे ही आप प्ले करते हैं तो स्क्रीन ऑफ हो जाते हैं कुछ इस प्रकार से। तो आपको सिंपली यहाँ से प्ले नहीं करना है, व्हाट्सएप में आकर के प्ले नहीं करना है। आपको क्या करना है, आपको इसके लिए एक थर्ड पार्टी म्यूजिक प्लेयर एप्लीकेशन इंस्टॉल कर लेना है और आपको उस म्यूजिक प्लेयर में आपका जो भी लेटेस्ट वॉइस मैसेज आया होगा वो शो कर देगा, वहां से आप प्ले करके सुन सकते हैं। तो ये ट्रिक इस्तेमाल करके आपका जो ये प्रॉब्लम है उसको आप सॉल्व कर सकते हैं। दोस्तों, कैसा लगा वीडियो नीचे कमेंट करके बताइएगा और कहीं भी कोई दिक्कत हो, कोई परेशानी हो तो आप मुझे पूछ सकते हैं कमेंट बॉक्स के माध्यम से। मेरी
रिप्लाई करके बता दूंगा। और इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आगे जो वीडियो सब देखने को मिलता रहेगा। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, वंदे मातरम।